महाराष्ट्रातील कुरेशी समाजाचे आंदोलन तीव्र श्रीरामपुरात आढावा बैठक संपन्न धुळे मालेगाव पाठोपाठ श्रीरामपुरातही संपाला सुरुवात महाराष्ट्रात ओहत्या प्रतिबंधक कायद्याची कठोर अंमलबजावणी आणि संबंधित मुद्द्यांवरून सुरू झालेल्या कुरेशी समाजाच्या आंदोलनाची व्याप्ती वाढत आहे धुळे आणि मालेगावातून सुरू झालेले हे आंदोलन आता हळूहळू महाराष्ट्रभरात पसरत असून आज श्रीरामपूर शहरातही संपाला सुरुवात झाली या पार्श्वभूमीवर आज सायंकाळी श्रीरामपूर येथील कुरेशी जमातखाना वॉर्ड नंबर दोन येथे एक महत्वपूर्ण आढावा बैठक पार पडली या बैठकीत महाराष्ट्रात सुरू असलेल्या संपाविषयी विविध महत्त्वाच्या मुद्द्यांवर सखोल चर्चा करण्यात आली श्रीरामपूर कुरेशी जमात ट्रस्टचे अध्यक्ष माहेबूब कुरेशी यांच्या अध्यक्षतेखाली ही बैठक पार पडली यावेळी कलीमभाई कुरेशी कायुमभाई कुरेशी लतीफभाई कुरेशी ममदापूर आणि भैयाभाई चौधरी अशोकनगर या प्रमुख पदाधिकाऱ्यांसह समाजाचे अनेक सदस्य उपस्थित होते

कुरेशी जमात ट्रस्टचे अध्यक्ष महबूबभाई कुरेशी यांनी माहिती दिली की जोपर्यंत आंदोलनातील त्यांच्या प्रमुख मागण्या पूर्ण होत नाहीत तोपर्यंत हे आंदोलन सुरूच राहील आम्ही आमच्या मागण्यांसाठी ठाम आहोत आणि न्याय मिळेपर्यंत आमचा लढा सुरूच राहील असे महबूबभाई कुरेशी यांनी सांगितले फिलहाल महाराष्ट्र मध्ये कुरेशी समाज जमात महाराष्ट्र में जो है तो कुरेशी समाज की तरफ से जो हडताल का ऐलान हुआ आहे तो उसकी असल वजह ये है कि 2015 से जो सरकार ने गौवंश कायदा जो है तो लागू किया है और वो कायदा लागू होने के बाद हमारे कुरुजी समाज पे उसका बहुत बड़ा असर पड़ा लेकिन फिर भी हम कायदे का पालन करते हैं और हमने कभी जो है तो गौवंश को जो है तो हमने जो है तो है ने उसका पालन करके उल्लंघन नहीं किया लेकिन कुछ लोगों ने किया है तो शासन शासन ने उनको सज़ा दी जो भी है उनको, उनको उन पर कार्रवाई हुई लेकिन हमारे समाज ने जो है तो उससे हम दूर है और हम उस वक्त से जो है तो हमारे समाज के कुछ लोगों ने ये कायदा बनने के बाद हमारे लोगों ने जो है तो जो पलतू गाया है पलतू महसा है इसका हमारे लोगों ने कारोबार शुरू करे और वो कारोबार शुरू करने के बाद में भी जो है तो हमारे हमारे समाज के लोगों की गाड़ियाँ जो है तो बजरंग दल और गौ गौरक्षक जो है तो लोग हमारे गाय पकड़ते है और हमारे पे जो है तो पोल में गुना दाखिल होता हमारा माल जो है तो पांजरपुर को जाता

और ये खाते जिनके पास है उनसे उन्होंने मुलाकात करे हुए लेकिन हमारे लेवल पे हमने जो है तो अजीत दादा पवार के पास हमने हमारी बात को पहुँचाए हुए और उन्होंने हमसे मिलने का वादा भी करे हुए और हम, हम, हम हमें ये वादा करे कि भाई हम इस बारे में जो है तो सोचेंगे और कुछ ना कुछ इसके लिए रास्ता निकालेंगे लेकिन अभी तक हमारे को उसका कोई जवाब आया नहीं अगर आपकी मांगे नहीं मानी जाती तो आपके अगले आंदोलन की दिशा क्या होगी और क्या आप इस हड़ताल को आगे बढ़ाना चाहेंगे हमारे अहमद अहमदनगर जिले में भी और पूरे महाराष्ट्र में जो है तो ये हमारे यहाँ जो है तो निर्णय ठाम हो गए गया है कि हमारी मांगे जो है अगर सरकार ने नहीं पूरी करी और हमारे हमारा हमारे लिए कोई रास्ता नहीं निकाले तो ये आंदोलन हम जो है तो दूर तक लेके जाने वाले ज्यादा देर तक हम इसका आंदोलन करने वाले क्या इस हड़ताल को अन्य किसी संगठन या समुदाय ने समर्थन दिया है हमारे इस हड़ताल में जो है तो आज से दो तीन साल पहले जो है तो शेतकारी संगठना ने हमारे को सपोर्ट दिया है और आज भी शेतकारी संगठना हमारे साथ में है रघुनाथ दादा जो शेतकारी संगठना के महाराष्ट्र के अध्यक्ष है वो हमारे हर प्रोग्राम में जो है तो आंदोलन में शामिल होते हैं मैं हमारे समाज की तरफ से उनका जो है तो अभिनंदन करता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता इस संदेश के जरिए आप अपने समाज के कुछ लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे जो हड़ताल चल रही है इसके बाद मैं जो है तो इस हड़ताल के जरिए मेरे समाज के लोगों को ये संदेश देना चाहता हूँ कि अब हमने जो हड़ताल करे हुए तो ये हड़ताल को जो है तो पूरी पाबंदी के साथ जो है तो इसको बरकरार रखना है और इसको तोड़ना नहीं है और इसके साथ साथ जो है तो हम दूसरे कारोबार में हमने घुसना चाहिए दूसरे कारोबार में हमने अपने बच्चों को डालना दा, चाहिए ताकि हमारे को एक दूसरा रास्ता मिले और ये कारोबार अगर हमेशा का हमेशा का बंद भी हो गया तो हमारे को इससे कुछ लेना देना नहीं हमने अगर दूसरे कारोबार के अंदर गए और ये जो है तो हम सब जगह जो है सरकार तक हमारी बात पहुँचाने के लिए हम निवेदन तैयार करने वाले हैं और ग्राम पंचायत से लेकर तो मंत्री तक हम जो है तो ये लेटर हमारे जो है तो हम मेमोरेंडल जो है तो देने वाले यावेळी श्रीरामपूर अशोकनगर आणि ममदापूरसह परिसरातील कुरेशी बिरादरीतील सदस्य मोठ्या संख्येने उपस्थित होते समाजाच्या मागण्यांसाठी एकजुटीने आणि शांततेने आंदोलन करण्याचा संकल्प या बैठकीत व्यक्त करण्यात आला धुळे आणि मालेगाव प्रमाणात श्रीरामपूरमध्येही या आंदोलनाला गती मिळाल्याने राज्यभरातील मांस व्यवसायावर याचा परिणाम होण्याची शक्यता आहे तिरंगा न्यूजसाठी अस्लम बिनसाद श्रीरामपूर तिरंगा न्यूज ताज्या घडामोडींसाठी आजच लाईक आणि सबस्क्राईब करा नवीनतम आणि महत्वपूर्ण घडामोडी पाहण्यासाठी आपल्या तिरंगा न्यूज यूट्यूब चॅनलला आजच लाईक करा आणि सबस्क्राईब करा